नमस्ते बच्चों, आज हम सीखेंगे 20 चॉकलेट्स के नाम इंग्लिश और हिंदी में। तो चलो शुरू करते हैं। देखो बच्चों, ये है डेयरी मिल्क। डेयरी मिल्क को हिंदी में डेयरी मिल्क कहते हैं। ये बहुत टेस्टी चॉकलेट है। देखो बच्चों, ये है किट कैट। किट कैट को हिंदी में किट कैट कहते हैं। इसे खाकर मजेदार ब्रेक मिलता है। देखो बच्चों, ये है 5 स्टार। 5 स्टार को हिंदी में 5 स्टार कहते हैं। ये बहुत चूई और यमी चॉकलेट है। देखो बच्चों, ये है पर्क। पर्क को हिंदी में पर्क कहते हैं। ये हल्की और क्रंची चॉकलेट है। देखो बच्चों, ये है मंच। मंच को हिंदी में मंच कहते हैं। ये क्रिस्पी वेफर वाली चॉकलेट है। देखो बच्चों, ये है जेम्स। जेम्स को हिंदी में जेम्स कहते हैं। ये रंग बिरंगी छोटी छोटी चॉकलेट है। देखो बच्चों, ये है स्निकर्स। स्निकर्स को हिंदी में स्निकर्स कहते हैं। इसमें पीनट और चॉकलेट का मजेदार मिक्स है। देखो बच्चों, ये है किंडर जॉय। किंडर जॉय को हिंदी में किंडर जॉय कहते हैं। इसमें चॉकलेट के साथ सरप्राइज टॉय मिलता है। देखो बच्चों, ये है लॉटे चोको पाई। लॉटे चोको पाई को हिंदी में लॉटे चोको पाई कहते हैं। ये केक और चॉकलेट का मजेदार कॉम्बो है। देखो बच्चों, ये है टोब्लरॉन। टोब्लरॉन को हिंदी में टोब्लरॉन कहते हैं। ये ट्रायंगल शेप वाली खास चॉकलेट है। देखो बच्चों, ये है फेरेरो रोशेर। फेरेरो रोशेर को हिंदी में फेरेरो रोशेर कहते हैं। ये गोल्डन रैपर में आने वाली स्पेशल चॉकलेट है। देखो बच्चों, ये है मार्स। मार्स को हिंदी में मार्स कहते हैं। ये सॉफ्ट कैरेमल वाली चॉकलेट है। देखो बच्चों, ये है बाउंटी। बाउंटी को हिंदी में बाउंटी कहते हैं। ये नारियल वाली स्वादिष्ट चॉकलेट है। देखो बच्चों, ये है मिल्की बार। मिल्की बार को हिंदी में मिल्की बार कहते हैं। ये सफेद यानी कि व्हाइट और बहुत मीठी चॉकलेट है। देखो बच्चों, ये है हर्शीज। हर्शीज को हिंदी में हर्शीज कहते हैं। ये बहुत फेमस चॉकलेट है। देखो बच्चों, ये है लिंट। लिंट को हिंदी में लिंट कहते हैं। ये क्रीमी और प्रीमियम चॉकलेट है। देखो बच्चों, ये है गैलेक्सी। गैलेक्सी को हिंदी में गैलेक्सी कहते हैं। ये माउथ में मेल्ट हो जाने वाली चॉकलेट है। देखो बच्चों, ये है अमूल चॉकलेट। अमूल चॉकलेट को हिंदी में अमूल चॉकलेट कहते हैं। ये भारत की पॉपुलर चॉकलेट है। देखो बच्चों, ये है नेस्ले क्रंच। नेस्ले क्रंच को हिंदी में नेस्ले क्रंच कहते हैं। ये क्रंची राइस वाली चॉकलेट है। देखो बच्चों, ये है किट कैट डार्क। किट कैट डार्क को हिंदी में किट कैट डार्क कहते हैं। इसका स्वाद थोड़ा अलग और मजेदार होता है। तो बच्चों, आज हमने सीखे 20 चॉकलेट्स के नाम। आपको कौन सी चॉकलेट सबसे ज्यादा पसंद है? कमेंट में जरूर बताना। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में। बाय बाय।